Good morning, my dear students, and welcome to today's class. Dear students, I hope that all of you are fit and fine in your homes and you all are taking care of yourself and your family members. Dear students, before I begin today's class, I want to tell you all that while you are in your homes, you should remain physically active. Dear students, please make sure that you do some exercise every day. Otherwise, your posture, it will go bad and you will become very lazy. This would affect your certain daily activities, which includes studying as well. So you won't be doing good in studies as well if you don't work out every day. So do some exercise every day, move your body a little and don't be a couch potato. Okay. Now, my dear students, it's time for all of us to discuss the question answers of the poem Wind. The poem Wind, which has been written by Subramanya Bharti, is a poem which is about the natural phenomena of wind. He has told us that how the wind, it blows so fast that it destroys everything that is in its way. So, it has God-like abilities because God can also destroy anyone. He tells us that to become friends with wind, we should become strong. Okay, we should become strong. So, by becoming strong, we can become friends with wind because wind blows out weak fires and it makes the large fires roar and flourish. Okay, it makes the strong fires roar and flourish. So, dear students, this was about the poem Wind, and now let's start the question answers. Okay, thinking about the poem, the first part we have to do: what are the things the wind does in the first stanza? Dear students, the first stanza means the first four lines. I'll be reading the lines for you. Wind, come softly, don't break the shutters of the windows, don't scatter the papers, don't throw down the books on the shelf. So, in these first four lines, what is the wind doing? Okay, that you have to tell. Next. Have you seen anybody winnow grain at home or in a paddy field? Since many of you are from farming families, I assume the answer to this question would be yes. What is the word in your language for winnowing? What do people use for winnowing? Okay, so means one, you have to tell what is the word in your language. Okay, jo hamari local Hindi language hum use karte hain. Okay, what is that word in that? And what do people use for winnowing? What is the object that people use for winnowing? Make sure you write that in English. Okay, make sure you write the entire answer in English. If you don't know the words, then you can simply write, we are unaware of the word. But you have to mention the object. Okay, what is the object that is used to winnow grains? You can see that these ladies, they have an object in their hand which they are using to winnow the grain. So this is an activity for you. Find out what is this object called. Okay. What does the poet say the wind god winnows? So the wind god winnows which thing? Okay, which thing or things? You know that in wind, when winnowing happen, the chaff, it is separated from the grain. Okay, so why it is separated? Because wo weak hoti hai, wo kamzor hoti hai. So jitni bhi cheeze kamzor hoti hai, okay, jitni bhi cheeze weak hoti hai, those things they are winnowed by the wind god. Okay, so dear students, you all have to write what are those weak things. Okay,
which the wind god removes. That would be your answer. Okay? जहां पे लाइन है उससे पहले ही mentioned है बहुत सारी वीक चीजें. You have to write all of those things. Okay? Moving on to the next question. What should we do to make friends with the wind? मैंने अभी just अभी explain भी किया that wind के साथ friend बनने के लिए what is the only way? We have to become strong. Okay? अब strong कैसे बनना है? उसके क्या steps हैं? They are given in the form. Okay? Mention all those steps. 4 steps हैं. You have to write all of them. Okay? So, that would be your answer. Next, what do the last 4 lines of the poem mean to you? So, अब last 4 lines पे आ जाते हैं. The wind blows out weak fires. He makes strong fires roar and flourish. His friendship is good. We praise him every day. अब ये 2 parts में हैं ये lines अगर आप ध्यान से देखें तो. Okay, first part तो है जहाँ पे wind जो है वीक फायर्स को ब्लो आउट कर देता है, बुझा देता है और स्ट्रॉन्ग फायर्स को बढ़ाता है. ओके, सो हमें एक इंटरप्रिटेशन इस लाइन की करनी है. ओके, कि इसका मीनिंग क्या है. एंड देन हिज फ्रेंडशिप इज गुड, वी प्रेज हिम एवरी डे. बाय, मैंने बताया था आप लोगों को जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें कि हम विंड की प्रेज क्यों करते हैं हर रोज. ओके, और उसकी फ्रेंडशिप गुड क्यों है. ओके, अगर फिर भी कंफ्यूजन है देन जस्ट थिंक अबाउट वन थिंग कि कैन यू मेक अ वेरी स्ट्रॉन्ग एनिमी, कैन यू मेक अ गॉड लाइक एनिमी. नो यू कैन नॉट. ओके, सो दैट्स हाउ यू वुड बी गेटिंग योर आंसर. 2 पार्ट्स में है ये लास्ट 4 लाइंस, दोनों को अलग अलग इंटरप्रेट करना है. ओके, नेक्स्ट, हाउ डज द पोएट स्पीक टू द विंड, इन एंगर और विद ह्यूमर. स्टूडेंट्स, ये एक ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन है. ओपिनियन बेस्ड क्या होता है, आपसे आपकी राय मांगी गई है कि आपको क्या लगता है. और जब भी ऐसे ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, और ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी में 9th क्लास में 10th क्लास में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो ओपिनियन बेस्ड होते हैं. आपको क्या बताना है, आप अपना ओपिनियन दीजिए. आपको लगता है एंगर है तो आप एंगर दीजिए, आपको लगता है ह्यूमर है तो आप ह्यूमर दीजिए. ठीक है, लेकिन The reason that you give, that should be correct. जो reason आप देंगे, that should be correct. Okay? So, according to reason, your opinion should be there. You must also have seen or heard of the wind crumbling lives. What is your response to this? So, obviously, हमने बात पढ़ी है crumbling lives, जब when wind blows fast and strong. It makes lives crumble. So what is your response to that? आपका अपना रिस्पॉन्स क्या है जब आप विंड के बारे में ये सुनते हैं कि विंड की वजह से ऐसा होता है. Do you get angry? Do you get sad? Do you get happy? Okay? So जो भी आपका अगेन आपका ओपिनियन है that you have to write. Is it like the poets? So उसके बाद जब आप अपना आंसर लिख देंगे उसके बाद आपको कंपेयर करना है किसके साथ, पोएट के साथ. ठीक है, पोएट ने कैसे कहा है वो अगेन आपका ओपिनियन जो आपने फर्स्ट लाइन में मेंशन किया होगा उसके अकॉर्डिंग और उस बेसिस पे आपको कंपैरिजन करना है. ओके, पहले आपको क्या करना है, पहले आपको ये बताना है कि आपके अकॉर्डिंग पोएट की टोन कैसी है. देन आपको अपना रिस्पांस लिखना है कि क्रम्बलिंग लाइफ की वजह से आपका क्या रिस्पॉन्स है. और उसके बाद आपको अपने आंसर को पोएट की टोन से कंपेयर करना है, क्या आपका भी आंसर पोएट से मिलता जुलता है या फिर कुछ और आपको फील होता है, कुछ अलग आपका आंसर है. ओके, सो द नेक्स्ट पार्ट, इट इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी डन इन द नोटबुक, बट हम उसको जस्ट डिस्कस कर लेते हैं. द पोम यू हैव जस्ट रेड इज ओरिजिनली इन द तमिल. डू यू नो एनी सच पोम्स इन योर लैंग्वेज? आई थिंक बिकॉज वी आर इन नॉर्थ इंडिया एंड नॉर्थ इंडिया का तमिल कल्चर से ज्यादा कॉन्टेक्ट नहीं है, राइट? ओके, बट डोंट वरी, साल जब हमें आर्ट इंटीग्रेटेड प्रोजेक्ट मिलेगा हमें किसी और एक स्टेट के साथ इंटरैक्ट करने का, उसके बारे में जानने का चांस मिलेगा. सो अभी के लिए द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज अनफॉर्चुनेटली नो, वी डोंट नो एनी तमिल पोम्स. हालांकि हमें चैप्टर्स पता है, हमें कुछ गुड राइटिंग्स पता है, जैसे वी नो अबाउट द स्वामी, वी नो अबाउट द कैरेक्टर ऑफ स्वामी फ्रॉम मालगुड़ी डेज, राइट?
हमें कुछ कुछ चीजें पता है बट वी डोंट नो मच. ऑल राइट, नाउ वी हैव अ वेरी गुड कोट गिवन हियर, प्लीज लेट्स रीड इट. द ट्री ऑन द माउंटेन टेक्स वट एवर द वेदर ब्रिंग्स, इफ इट हैज एनी चॉइस एट ऑल इट इज इन पुटिंग डाउन रूट्स एज डीपली एज पॉसिबल. सो माउंट, ये जो कॉरी टेन बूम है उनका एक कोट है कि जो माउंटेन पे एक ट्री है वो सब कुछ लेता है, जो भी वेदर उसको लाता है, जैसे बारिश है, गर्मी है, ठंड है, वो सब कुछ लेता है. ठीक है, उसके पास सिर्फ क्या चॉइस है कि वो अपनी रूट्स को डीप करे. ओके, अगेन ये हमारी पोम के जैसा ही है कि हम खुद को स्ट्रांग बना सकते हैं. ट्री क्या कर रहा है, ट्री खुद को स्ट्रांग बना रहा है. ओके, और कुछ नहीं कर रहा है ट्री. ठीक है, ट्री जो है वो खुद को स्ट्रांग बना रहा है और कुछ नहीं कर रहा है. सो हमें भी खुद को स्ट्रांग बनाना है ताकि लाइफ में जो भी कोई प्रॉब्लम आए हम उससे डील कर सकें. सो डियर स्टूडेंट्स, these were your question answers. We are done with the question answers. Okay, so you can close your main course book Beehive now, and now it's time for all of you to open your supplementary reader book Moments, and today we'll be starting the first chapter. Okay, jo hamara first chapter hai hum wo start karenge. First chapter kaun sa hamara, the lost child. Okay, by Mulk Raj Anand. Who was Mulk Raj Anand? He was an Indian author, okay, who was born in the early 20th century, okay, and he has written many stories about human emotions, okay, human emotions ke bare mein hi unki story rahi hai. So now Mulk Raj Anand, he has written this chapter, The Lost Child. Obviously, Lost Child sunke hi aapke mind mein kime ja rahi hogi. That there is a child who is lost. एक बच्चा है जो खो गया है, right? अब वो खोया कैसे? What are the circumstances, okay, that are in play in this situation? वो बच्चा खोया कैसे? Let's read and find out. All of you, please open page number 1 of your book Moments. Now let's read the before you read portion. A child goes to a fair with his parents. He is happy and excited and wants the sweets and toys displayed there. Obviously, जब कोई बच्चा एक फेयर में जाता है, फेयर क्या होता है? मेला. जब कोई बच्चा मेले में जाता है तो उसे क्या चाहिए होता है? स्वीट्स, टॉयज, राइट? जो अट्रैक्शंस होती है फेयर की वही उसे चाहिए होती हैं. But his parents don't buy them for him. Why then does he refuse when someone else offers them to him? So his parents jo hai usse purchase nahi karte, but then sab koi aur wo cheeze jo hai offer karta hai us child ko, but wo refuse kar deta hai, wo mana kar deta hai. Okay, so let's read and find out why he, what is the reason behind his refusal, why does he refuse. It was the festival of spring. स्प्रिंग सीजन का कौन सा फेस्टिवल होता है आप सभी को पता है, जो अभी रिसेंटली गया है, द फेस्टिवल ऑफ बैसाखी. फ्रॉम द विंट्री शेड्स ऑफ नैरो लेन्स, विंट्री शेड्स मीन्स कोल्ड शेड्स, जो छाया होती है आप सभी को पता है, छाया तो कोल्ड ही होती है ना, चाहे बाहर कितनी धूप हो, लेकिन अगर कहीं पे शेडो गिर रही है तो वो जगह ऑटोमेटिकली कोल्ड ही होती है, इट इज अ कूल प्लेस. So from the wintry shades of narrow lanes and alleys emerged a gaily clad humanity. So उन lanes और उन alleys में से, alleys क्या होती है? गलियां. Okay, उनमें से क्या emerge हुआ? Emerge means बाहर आना. क्या बाहर आई? Gaily clad humanity. Gaily means happily. Okay, जो वो narrow passage थे, जो वो संकरा रास्ता था, उसमें से क्या निकल के आए? बहुत ही खुश लोगों की एक क्राउड. ओके, एक लार्ज क्राउड आई उन पतली पतली गलियों में से निकल के. ओके, सो यू कैन इमेजिन द सीन. द सीन इज ऑफ अ विलेज, राइट? विलेजेस में ही जैसे होते थे ये एरियाज, है ना, उनमें ही ऐसी छोटी छोटी गलियां होती थी. आज भी विलेजेस में
आपने देखा होगा कि छोटी छोटी गलियां होती हैं, ओके okay? एंड इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि वहां पे क्राउड नहीं, क्राउड भी है. सो लार्ज क्राउड इट एमर्ज फ्रॉम दोज नैरो पैसेजेस. ओके, सम वॉक्ड, सम रोड ऑन हॉर्सेज, अदर्स सैट. सो कुछ लोग ऑब्वियसली चल रहे थे, कुछ हॉर्सेस पे थे एंड कुछ लोग बैठे हुए थे. बींग कैरिड इन बैम्बू एंड बुलक कार्ट्स. यू ऑल नो व्हाट आर बुलक कार्ट्स, जो बैलगाड़ी होती है उसमें उन लोगों को कैरी किया जा रहा था. वन लिटिल बॉय रैन बिटवीन हिज फादर्स लेग्स ब्रिमिंग ओवर विद लाइफ एंड लाफ्टर. सो एक छोटा बच्चा अपने फादर के पैरों के साथ, पैरों के बीच में से घूम रहा था. ओके, ब्रिमिंग ओवर विद लाइफ एंड लाफ्टर. ब्रिमिंग ओवर मीन्स टू बी फुल. वो लाइफ और लाफ्टर से बिल्कुल खुश था, वो बहुत ही ज्यादा खुश दिखाई दे रहा था. ओके, सो ही इज आवर सेंट्रल कैरेक्टर. ओके, कम चाइल्ड कम कॉल्ड हिज पेरेंट्स एज ही लैग्ड बिहाइंड. सो उसके पेरेंट्स ने उसे कहा कम चाइल्ड कम बिकॉज ही लैग्ड बिहाइंड. लैग्ड का मतलब होता है टू बी लास्ट, वो पीछे रह गया. ओके, वो पीछे रह गया था. Fascinated by the toys in the shops that lined the way. Fascinated, ये word हमने बहुत बार use किया, Sound of Music में use किया था, है ना? That fascinate का मतलब क्या होता है? कि attention का capture हो जाना, जो हमारी सारी attention है वो इधर उधर होने की बजाय किसी चीज पे focus हो जाए. So obviously जो बच्चा था उसकी attention जो थी वो किस पे focus थी? वो toys पे focus थी. He hurried towards his parents, his feet obedient to their call. So, फटाफट से अपने parents की तरफ गया and his feet, they were obedient to their call. Obedient means जो मानते हैं, instructions को follow करते हैं. Okay? Obviously, छोटे बच्चे जो हैं अपने parents के बात सुनते हैं, कुछ बच्चे होते हैं नहीं सुनते, है ना? But he was not a naughty boy, he was a good boy. Okay? He was a good boy and his feet they were obedient to the call of their parents. जब हम अगर हमें character sketch लिखना आ गया, okay, इस little boy का, तो हमें ये point याद रखना है that his feet were obedient to their call. So वो बच्चा जो है वो बहुत ही sincere था. Okay, he was not naughty. His eyes still lingering on the receding toys. His eyes still lingering. Lingering का मतलब वहीं पर ही खड़े होना, वहीं पर ही रह जाना. तो उसकी eyes जो थी वो उसी जगह पर को देख रही थी. On the receding toys. Receding means to decrease. जो कम होते जा रहे थे. अब जैसे वो चलता जाएगा तो जो चीज उससे दूर है वो छोटी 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 होती जाएगी, है ना? So वो कम होते जा रहे थे. As he came to where they had stopped to wait for him, he could not suppress the desire of his heart. So, जब वो उस point पे आया जहाँ पे उसके parents उसका wait कर रहे थे, so he could not suppress. Suppress means दबा नहीं पाया अपने heart की desire, उसकी जो wish थी वो उसको दबा नहीं पाया. Okay? और he did something. Okay? Even though he knew the old cold stare of refusal in their eyes. So, वो अपने heart के desire को नहीं दबा पाया. Even though he well knew the old cold stare. Cold means without feelings. Okay? बिना किसी feelings के जो stare मिलता था. Stare means घूर कर जो उसे देखा जाता था. और वो stare किसका था? Refusal का. So, उसके father जो थे या उसकी mother जो भी थी वो उसे कोल्ड स्टेयर बिना किसी फीलिंग्स के रिफ्यूज करते थे, मना करते थे उसे. ठीक है, क्योंकि वो चाहे कुछ भी मांगे वो उसे मना ही करते थे. आई वॉन्ट दैट टॉय, ही प्लीडेड. प्लीडेड मीन्स उसने रिक्वेस्ट करी. ओके, बहुत ही सैडली उसने रिक्वेस्ट करी. आई वॉन्ट दैट टॉय. ओके, हिज फादर लुक्ड एट हिम रेड आइड इन हिज फेमिलियर टायरेंट्स वे. सो उसके फादर ने उसे रेड आइट देखा. रेड आइट मीन्स गुस्से से देखा.
ओके, गुस्से में आंखें लाल हो जाती है ना, वैसे देखो। इन हिज फेमिलियर टायरेंट्स वे, फेमिलियर मीन्स समथिंग दैट इज नोन टू अस। ओके, फेमिलियर टायरेंट्स वे, टायरेंट कौन होता है? एक ऐसा राजा जो सिर्फ अपना राज चलाता है। ओके, फादर्स का इंडियन होम्स में थोड़ा ये इमेज है। ओके, आई थिंक यू ऑल वुड एग्री विद मी कि फादर्स ने अगर कुछ मना कर दिया तो वो मना है। ओके, फिर उसके आगे कोई डिस्कशन नहीं होगा। सो ये इमेज थी उस के फादर की भी, लॉस्ट चाइल्ड के फादर की भी। ओके, कि उसने रेड आइट देखा। His mother, melted by the free spirit of the day, was tender. So, उसकी जो मदर थी, she was melted by the free spirit of the day. उस दिन का जो माहौल था, उस दिन का जो खुला हुआ अच्छा सा इमोशन था, पॉजिटिव इमोशन जो था, ओके, उससे वो मेल्ट हो गई थी. ओके, she was not strict. वैसे तो वो भी strict थी, but आज वो melt हो गई थी. She was tender. Tender means she was soft. And giving him her finger to hold, said, Look, child, what is before you? So, अब उसकी मदर ने क्या किया? अपनी फिंगर दी उसको ताकि बच्चा उसको होल्ड कर सके, और उसे डिस्ट्रैक्ट कर रही है। ओके, उसे अब कुछ और चीज दिखा रही है कि लुक चाइल्ड व्हाट इज बिफोर यू, देखो तुम्हारे सामने क्या है। इट वॉज अ फ्लावरिंग मस्टर्ड फील्ड, पेल लाइक मेल्टिंग गोल्ड एज इट स्वेप्ट अक्रॉस माइल्स एंड माइल्स ऑफ इवन लैंड। So, वो क्या था? वो एक मस्टर्ड फील्ड था, फ्लावरिंग मस्टर्ड फील्ड था, उसमें येलो फ्लावर्स जो थे मस्टर्ड के वो आ चुके थे। ओके, एंड द कलर्स ऑफ द फ्लावर वॉज पेल येलो, जो पेल येलो होता है वैसा कलर था, जैसे गोल्ड मेल्ट हो रहा हो वैसा कलर था। एंड वो जो था वो माइल्स एंड माइल्स तक, बहुत सारे लैंड में वो मस्टर्ड फ्लावर्स वही विजिबल थे। ओके, सो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल बी रीडिंग टिल हियर ओनली। ओके, दैट्स आवर लेसन फॉर टुडे। नाउ इफ यू हैव एनी डाउट्स अबाउट द क्वेश्चन आंसर्स और अबाउट टुडेज लेसन, देन प्लीज आस्क फ्रॉम मी। यू कैन गिव मी अ कॉल, सेंड मी अ मैसेज ऑन व्हाट्सएप और आस्क ऑन कायजाला। ओके, So, dear students, that's our lesson for today. And make sure you clear your doubts if you have any. Okay, that's it for today. Thank you and have a great day ahead.